कष्टभंजन देव हनुमान जी, संकट में दिखाई देने वाला सच्चा बल। बहुत समय पहले की बात है। गुजरात की एक छोटी सी नगरी में एक साधारण किसान रहता था। उसका नाम था रामदास। रामदास बहुत परिश्रमी था, लेकिन उसका जीवन कष्टों से भरा हुआ था। खेती बार बार खराब हो जाती, घर में बीमारियां रहती और मन में हमेशा एक अनजाना भय बना रहता। रामदास भगवान में विश्वास करता था, लेकिन जब दुख लगातार आते हैं तो इंसान का मन भी डगमगाने लगता है। जीवन का सबसे बड़ा संकट। एक वर्ष ऐसा आया जब भयंकर सूखा पड़ा। फसल पूरी तरह नष्ट हो गई। घर में खाने के लिए अनाज तक नहीं बचा। उसी समय रामदास के छोटे बेटे को गंभीर बीमारी हो गई। डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। उस रात रामदास टूटा हुआ मन लेकर अपने घर के कोने में बैठा था। आंखों से आंसू बह रहे थे। तभी उसकी पत्नी ने धीरे से कहा, अगर कहीं कोई सहारा है तो वो कष्टभंजन देव हनुमान जी ही है। सरंगपुर की ओर यात्रा। अगली सुबह रामदास ने निश्चय किया। बिना किसी साधन के पैदल ही वो सरंगपुर की ओर चल पड़ा। रास्ता लंबा था, पैरों में छाले पड़ गए, लेकिन उसके मुख से एक ही नाम निकलता रहा, जय कष्टभंजन देव, जय हनुमान। हर कदम के साथ उसका मन हल्का होता जा रहा था। मंदिर में पहला दर्शन। जब वो सरंगपुर पहुंचा तो मंदिर के सामने खड़े होकर उसकी आंखें भर आईं। जैसे ही उसने कष्टभंजन देव हनुमान जी का दर्शन किया, उसे लगा मानो कोई अदृश्य शक्ति कह रही हो, डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूं। रामदास फूट फूट कर रो पड़ा। उसने कुछ मांगा नहीं, बस अपना दुख हनुमान जी के चरणों में रख दिया। चमत्कार नहीं, आस्था का फल। रामदास वहीं बैठकर देर तक हनुमान चालीसा का पाठ करता रहा। मन में शांति उतरने लगी। जब वो घर लौटा तो देखा बेटे की हालत पहले से बेहतर थी। कुछ दिनों में बच्चा पूरी तरह ठीक हो गया। अगले ही मौसम में जिस जमीन से कुछ भी नहीं निकलता था, वहां फसल लहलहाने लगी। असली सीख। रामदास समझ गया, हनुमान जी चमत्कार से पहले मन का भय हरते हैं, क्योंकि जब भय मिटता है तो इंसान खुद मजबूत बन जाता है। संदेश। कष्टभंजन देव हनुमान जी हमें सिखाते हैं कि संकट स्थायी नहीं होते। सच्ची भक्ति दिखावे की नहीं, समर्पण की होती है। जहां हनुमान जी का नाम है, वहां निराशा टिक नहीं सकती। समापन पंक्तियां। अगर आज आप भी किसी कष्ट से गुजर रहे हैं तो याद रखना, हनुमान जी आपके संकट को नहीं, आपके डर को हरने आते हैं। जय कष्टभंजन देव, जय बजरंगबली।